हेलो ऑल फ्रेंड्स, आज आप देखेंगे कि कैसे आप कोई भी रिंगटोन है, कोई भी वॉलपेपर, लाइव वॉलपेपर के नोटिफिकेशन बार आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए मेरे पास बहुत बढ़िया ऐप है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने लास्ट में ये ऐप रखी हुई है। मैं ओपन करके आपको दिखाता हूँ। ये ऐप ओपन हो रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आप किसी कैसे तरह तरह के वॉलपेपर दिखाई दे रहे होंगे। आप देख सकते हो आईफोन एक्स का भी वो इधर वॉलपेपर आ चुका है। इसको डाउनलोड कोई भी वॉलपेपर आपको करना हो, जैसे कि कोई भी हम वॉलपेपर ले लेते हैं, ये वाला ले लेते हैं। अभी इसको डाउनलोड करना हो तो ये डाउनलोड पे चले जाएंगे तो ये डाउनलोडिंग हो जाएगा। हो गया आपने। अभी इसको सेट करना हो तो सेट भी कर सकते हैं। अभी मैं सेट नहीं कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे लाइव वॉलपेपर का भी ऑप्शन है। यहाँ पे लाइव वॉलपेपर है, बहुत सारे पॉपुलर्स, बहुत सारे लाइव वॉलपेपर के भी ऑप्शन है। यहाँ पे आप रिंगटोन भी देख सकते हैं। यहाँ पे आईफोन 6 की जो अभी बहुत चल रही है, यहाँ पे लेट मी लव यू रिंगटोन भी बहुत चल रही है। ऐसे सब रिंगटोन इसमें है। और यहाँ पे नोटिफिकेशन ये भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे गेम्स, वो भी टॉप टॉप गेम्स ही दिखाई दे रहे होंगे आपको। इसमें टॉप गेम्स ही दिखाते हैं। आइकॉन पैक्स, इसमें आइकॉन पैक भी आते हैं, आप देख सकते हैं। विश बिस्ट, ये भी बहुत अच्छा है। इसमें से आप कोई भी डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पे। और ये मेरे हिसाब से ये बहुत अच्छी ऐप है। आपको डाउनलोड एक बार करनी चाहिए। हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भारत टेक्निकल्स।